गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। आई होप आप सब ठीक होंगे, मज़े में होंगे। अभी टाइम हो रहा है 10:54। तो अभी हम जा रहे हैं सर्विस सेंटर, जो है गाड़ी की सर्विस करवानी है। तो वो सर्विस करवा के आते हैं, उसके बाद मिलते हैं आपसे। निकलते हैं। अच्छा तो आ गए हैं। यहाँ कहाँ से जा रहे हो? कालीवड़ी से जाना है क्या? हाँ, जैसे की बनाई थी। हाँ, ड्राइव करते हुए। इस रास्ते में ना गाड़ी खड़क जाती है इस रास्ते पे। हाँ, हमारा वाला जो मेन है वो भी वैसे बन रहा है अब। कैसा? जैसा ये है, सारी की सारी उससे ऊपर से उतर रहा है वो सीमेंट सा। एक बार लोग डल जाते हैं ना उस पर। यार राहुल देखो, बोला था लुक के लिए, बोलता कि गली वाले ने मेरे को वोट नहीं दिया। तो वोटर कार्ड बनवा दो। 2 तारीख से ऑनलाइन इसकी एप्लीकेशन हो जाएंगी। मैंने भी देना अपना, भाभी को भी देना, तेरे को दे दूंगा। चलेंगे यार। हमारे घर में पापा और मम्मा का ही था, और इनका भी वहाँ गाँव का था। अरे हो ना जाएगा, शानबा का बना, ना नेहा का बना हुआ है, ना मेरा। हो जाएगा चेंज मेरे बाबू। शाबाश। यही तो बात है इनकी, इधर नीचे रख जाती है, ये तो बात है डांस की। साइड नीचे रख जाती है। आते जाके बुगियाँ। चलो है कोई ना, दूर है जो भी है। देखो, अच्छा तो यार रिक्की मेरे को फॉर्च्यूनर की बुकिंग करवा के दे रहा है। कर ले। कह रहा मैं तेरे को फॉर्च्यूनर की करवा के देता हूँ, तो मेरे को विटारा की करवा दे। मैं कहा चल ठीक है, विटारा का क्या है, विटारा का तो 15-20 हज़ार में हो जाएगी। मैं क्या लगेगा तेरे को, लेजेंडरी की करानी होगी। इसका ज़्यादा पैसे आ गए। लग तो रहा है। अपॉइंटमेंट ली थी आपने इसकी सर्विस की? कुछ नहीं। अपॉइंटमेंट होगी हाँ, कंफर्म कर लेते ना, अगर अपॉइंटमेंट का कुछ ऐसा सीन हुआ तो फिर कल आ जाएंगे। मैं टाटा आया था एक दिन, ईशान ने गाड़ी देखने उसके लिए आए थे। कौन सी देख रहा है वो? पहले वैसे ही देखने आया था, टाटा की वो देखी थी यार, नेक्सॉन प्लस पंच देखी थी, और हिंडई में देखी थी क्रेटा, और वेन्यू के लिए तो उसने मना कर दिया था। साले रोड पूरा ही टूटा हुआ है, मैं कहाँ से चलूँ? पूरा वही कह रहा हूँ ना, पूरा का पूरा रोड। ये वाला फिर थोड़ा अभी है, वो बनोटी वाली साइड देख लो, पूरा का पूरा खराब हो गया। मैं कहाँ से बचाऊंगा बताओ, पीछे गाड़ी भी है। आप एक काम करो ना, उस साइड कर लो ना। यार पगड़ी है। इन्हें को फल लगा साले। विशु से व्यू कैप्चर कर। उड़ा भैया ये धूप बहुत ज़्यादा तेज़ है, इसमें सही व्यू कहीं से कैप्चर नहीं होगा, आते वक्त तो होगा। तो मोड़ो इस गाड़ी तेरा। क्यों, सर्विस सेंटर नहीं जाना क्या, या पहले व्यू लेने हैं? क्रेटा वाले में आती पीछे ब्रेक। चले क्रेटा यार पीछे मेरे। बेटा ही है। शान में सोए थे। ओ, वो महाराज और सोए होते हैं। हाय और अब्बा, हाय और अब्बा, हाय और अब्बा। जा जा आगे जा, मैं रेस लगा रहा तेरे साथ। टाटा नेक्सॉन ईवी की कठोने लोगों ने इलेक्ट्रिक गाड़ी निकलना शुरू कर दी है अब। हाँ, तो आगे वाला व्यू ले। तो वो तो भाई है ही नहीं व्यू में कुछ भी। ये देखो, तो फोन ही खराब है यार। मेरा फ़ोन ख़राब नहीं है। ऊपर वाला व्यू लेना आसमान का। आसमान का क्या लेना, धूप इतनी तेज़ है। आसमान में कितने तारे अनेक हैं। बहुत। कितनी चल गई आपकी गाड़ी? आई डोंट नो। पहुंच गए भैया। भैया आप दिन में तारे ना दिखा देना हमें।
सुजुकी की गाड़ियों की हालत सारी टूटी फूटी लगी हुई है यहाँ पर। और जो लाइन देखना यार, एक काम करो, गाड़ी पहले बाहर लगाओ वहाँ पे, पहले पता कर लेता है कि अपॉइंटमेंट का क्या चक्कर है। अगर अपॉइंटमेंट वाला चक्कर होगा फिर ना अपॉइंटमेंट ले लेंगे ना कि कब आए सर्विस के लिए। ये तो एक काम करना ना, गाड़ी किसी दिन वहाँ ले जाना ना अपने। डे कब होगी आपकी? ये मंडे से ना, अगर अपॉइंटमेंट मंडे तक की देते हैं ना ये। नहीं मैं वैसे कह रहा हूँ, तो एक सिस्टम हो सकता है ना कि गाड़ी ले जाओ आप अपने वहाँ पे, इतना कम कंपनी, एंड वहाँ से क्या कहते हैं उसको, पिक एंड ड्रॉप का कर देना। वो तो फ्री होता है, उसके कौन से चार्जेस हैं? क्या हुआ? बंद कर। लो भैया, तो पहुंच गए सुजुकी। अभी देखते हैं क्या चक्कर है अपॉइंटमेंट का। अगर कुछ पंगा पड़ा तो फिर बाद में आएंगे, नहीं पड़ा तो आज ही करवाने का। रश तो बहुत है, लाइन तो बाहर तक लगी हुई है। बस आपसे ज़्यादा तो मेरी चल गई है। धूप कितनी ज़्यादा तेज़ हो रही है यार, जो लाइन लगी हुई है यहाँ तो अच्छी खासी। किससे करनी है बात? यहाँ इस साइड कंफर्म कर लो ना, वो भैया वहाँ सामने के अंदर बात। वो बोल रहे हैं कि सर्विस तो हो जाएगी गाड़ी की, क्योंकि एक दो गाड़ी आ गई, कहना लाइन में लगा दो, अपॉइंटमेंट वाला कोई चक्कर नहीं है इनका। ठीक है, हमारे हिंडाई में तो मतलब अपॉइंटमेंट लेनी पड़ती है। चलो मिलते हैं आपसे थोड़ी देर में। लगा दी लाइन में गाड़ी, अभी चलते हैं अंदर। Six hours later. टाइम हो रहा 7:05। तो अभी दिन में रेस्ट की, मतलब दिन में रेस्ट किया कि पहले एजेंसी के सर्विस के लिए सर्विस करवा के आए हम कोई 3:30 तक। 3:30 के बाद आया, फ़ोन डेड हो गया था मेरा, तो उसको चार्ज किया और मैं सो गया। अभी थोड़ी देर पहले उठा, चाय वगैरह पी, अभी चलता है दूध लेने। मिलते हैं हम सीधा, निकलते हैं दूध लेने के लिए। गाड़ी तो अपनी एकदम चमक रही है, मज़ेदार। निकलते हैं हम यहाँ से। लेट्स गो। टाइम हो रहा है 7:50। पहुँचे दूध लेके घर पे, चेंज वगैरह कर लिया। अभी करते हैं थोड़ी देर में डिनर एंड उसके बाद मिलते हैं आपसे। ठीक, टाइम हो रहा है 9:10, तो डिनर लेके हो गए फ्री। अभी चलते हैं शेख को वॉक पे लेके एंड मिलते हैं उसके बाद आपसे। बाहर जाने की एक्साइटमेंट, खाना छोड़ दिया पूरा का पूरा। चलिए चलिए। टाइम हो रहा है 11:55, तो अभी आ गया रूम में। तो गाइस अभी करते हैं एडिटिंग स्टार्ट। तो आज का ब्लॉग करते हैं। ब्लॉग अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना। कल मिलते हैं एक नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट, सी यू, जय हिंद, जय भारत। तो अभी टाइम हो रहा है 12:25, तो बाहर का मौसम हुआ एकदम ज़बरदस्त। और बाहर आए तो बाहर देखा तूफ़ान और मतलब बारिश वाला मौसम बना हुआ एकदम, मज़ा आ रहा है बाहर। अब देख सकते हो डस्ट, अभी फ्लैश लाइट ऑन की तो इसलिए डस्ट दिख रही होगी आपको, ये देखो।